तो भाई एंटर कर लिया हमने अंदर और यहाँ पे फ़्लाइट्स करी हैं एयर इंडिया एक्सप्रेस। तो भाई यहाँ पे है एयर इंडिया, अपनी भी कहीं होगी। 12:45 की फ़्लाइट है और अभी 12:15 हो रखे हैं, तो काफ़ी जल्दी आ गया मैं टाइम पे। तो भाई अभी लाइन लगी हुई है। तो भाई बैग रख दिया मैंने और 25A है मेरी सीट, तो एकदम कॉर्नर साइड यहाँ पे बैठ रहा हूँ मैं। आपातकालीन निकास है, 2 द्वार सामने, 2 द्वार पीछे और विंग के ऊपर 4 खिड़कियां। इनके निकास संकेतों से पहचाना जा सकता है। आपातकालीन स्थिति में फर्श पर लगी फ्लोरेसेंट बत्तियां जलेगी और आपको नजदीकी निकास की दिशा दिखाएगी। आपका नजदीकी आपातकालीन